हेलो गाइस, नमस्कार। मैं प्रिया फ्रॉम उत्तराखंड। मैंने जैसे आपको बताया था कल की पहाड़ों में बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा, जिसके वजह से ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। और ठंड बढ़ने के वजह से मौसम भी काफ़ी बेकार हो गया था और लाइट भी नहीं आ रही थी। फ़ोन बंद हो गए थे और अब जाके लाइट आई है, प्यारी सी धूप आई है। अब पहाड़ों का नज़ारा कुछ ये है। ये देखिए, प्यारा सा नज़ारा हो गया है। धूप, क्योंकि बढ़िया सी धूप आ रखी है। ये देखिए।